जगह अरे जगह है हाथी देखे तेरे पति की ताकत कितनी ताकत है। एक नागनिया बोली जितना ही छोटा है उतना ही खोटा मालूम पड़ रहा है। बेटा हम तो तुम्हारी बड़ा भले की कह रहे हैं, तुम बड़े सुंदर हो ना। अगर मेरे पति जग गए फुसकार मार दी तो कहानी खत्म हो जाएगी। धीरे से निकल जा, सो नहीं करना क्या। हाँ भगवान बोले नागनिया तू मुझे छोटा कह रही है? अब छोटे जरूर है लेकिन बहुत खोटे हैं। और बोले क्या नहीं जगाई? अबे जगाना भी आता। क्या किया भगवान ने? इतना कहीं के नागनी पूछत पाओ दवाई। कोई ठुकरी भरमा हुआ उठो साधु सन्नाई। चारों तरफ से भगवान को मुंह से जब फुसकार मारता है तो यमुना का पानी भी खोलने में लग जाता है। कन्हैया ने देखा हम तो गिरे गए, अब क्या करें? तो अपने शरीर को इतना गर्म किया, श्याम ने इतना गर्म किया जो घबराए के काली दूर हुआ। तिव ही मोहन ने हाथ किया और धीरे से नथनी पिचका दी, झटकाली नाग को नाथ लिया। फुर्ती में आए कालिया नाग नाथ लिया और फन पे सवार हो गए श्याम। जोर से भी फन को कालिया नाग उठाने की कोशिश करता है, कन्हैया उसी पे पैर रख लेते। मुंह से जो झागे निकल रही थी अब खून बहने लगा, जो यमुना का पानी भी लाल होकर चलने लगा। अब भगवान ने बंसी उठाई और बजाई फन पे। कैसी बंसी बजाई? फन पे अरे शेष नाग के फन पे मेरो नाच रे कन्हैया, मेरो नाच रे कन्हैया।